हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में होने वाला 2 प्रॉब्लम के बारे में बताऊंगी और उससे कैसे सॉल्व किया जाएगा उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप करके फास्ट टू लास्ट तक देखिए। बहुत सारे लोगों का ये प्रॉब्लम आता है कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग में टाइम में जब वो गेम खेलते हैं तो उनका सिस्टम साउंड और बाहर का साउंड भी गेम में रिकॉर्ड हो जाता है और उसका गेम पूरा बेकार हो जाता है। और जिन लोगों का ये प्रॉब्लम होता है इसको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को पूरे देखें। और कुछ लोगों का तो ये प्रॉब्लम होता है कि जब वो गेम खेलते टाइम में स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं तो उसका मोबाइल इतना हैंग होता है कि वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ही वहाँ से गायब हो जाता है। और ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा पोको M2 मोबाइल में ही हो रहा है। तो उनके लिए भी ये वीडियो है, पूरे देखें, आपको समझ में आ जाएगा और उससे ठीक कर पाओगे। तो चलिए आज का इस वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप जान लीजिए, अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस को ऑल कर दीजिए, आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिलते रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग पे जाइए और सेटिंग पे आने के बाद कुछ इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा है। पहले साउंड के बारे में आपको बता देती हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हो साउंड का ऑप्शन यहाँ पर एक शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे 3 ऑप्शन आपको आएगा। यहाँ से अगर आपका माइक्रो में रहता है तो आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग में बाहर का भी साउंड आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग में रिकॉर्ड होगा। यहाँ पर 3 ऑप्शन से आपको यहाँ पर सिस्टम साउंड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे सेव करके रखोगे तो आपका बाहर का साउंड गेम में रिकॉर्ड नहीं होगा और आपका वीडियो अच्छे तरीके से बन पाएगा। तो चलिए मैं अभी आपको मोबाइल की हैंग के बारे में बताऊंगा। कुछ सेटिंग है, उसे ऑन करने के बाद आपका 90% हैंगिंग कम हो जाएगा। पहले आप यहाँ पर क्लिक करिए। यहाँ पर आप देख सकते हो 3 ऑप्शन आपको यहाँ पर शो होगा। यहाँ पे आप अपने मोबाइल की क्वालिटी के हिसाब से उसे रख सकते हो। 3 नंबर वाले ऑप्शन पे रख लीजिए, आपका बहुत ही अच्छा सा जाएगा। और 2 नंबर सेटिंग में आपको वीडियो क्वालिटी मिल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर शो होगा। यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर आप जितना ज़्यादा क्वालिटी दोगे आपका मोबाइल उतना ही हैंग होगा। तो यहाँ पे आप वीडियो का क्वालिटी बहुत ही कम रखिए, आपका मोबाइल का हैंगिंग प्रॉब्लम बहुत ही कम ही हो जाएगा। 3 नंबर ऑप्शन को आपको कुछ नहीं करना है, उसे ऐसे ही रहने दीजिए ऑटो पर। और ये वाला ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है और उसके नीचे वाला ऑप्शन को यहाँ पे 15 पे ही रखिए। और इतना ही सेटिंग करने के बाद आपका हैंग 90% कम हो जाएगा। अगर ये सेटिंग करने के बाद फिर भी आपका हैंग कम नहीं हो रहा है तो आप मोबाइल केयर पे जाइए और उसे ही ये प्रॉब्लम आपका बताइए। उम्मीद है आपका मोबाइल ठीक हो जाएगा केयर को जाने के बाद। तो आज का इस वीडियो यहीं पे खत्म होता है। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय जगन्नाथ।